Welcome to online free study. Friends, in this video we are practicing on math for for RRB, NTPC and Group D. फ्रेंड्स, ये वे क्वेश्चन हैं जो आपको एग्ज़ाम में बार बार आते हैं और कंफ्यूजिंग क्वेश्चन रहते हैं। उन क्वेश्चन पे हम प्रैक्टिस कर रहे हैं और ऑलरेडी मैंने 5 वीडियोस करा दी हैं। आज जो है 7वां दिन है, लेकिन जो 6वीं वीडियो है मैथ का एक दिन जो है मिस हो गया था। तो पर डे आपको वीडियो मिल जाती है, जिसमें 7 से 8 या 10 क्वेश्चन होते हैं जो प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छे रहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो फ्रेंड, ये क्वेश्चन वह क्वेश्चन है जो आपको ज़्यादातर एग्ज़ाम में आते हैं और कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन रहते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। उससे पहले मैं बता दूंगा आपको, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ वीडियो को शेयर और फॉरवर्ड करिएगा। चलिए, आपसे एक क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया। फर्स्ट क्वेश्चन जो है काफ़ी अच्छा है, सिंपल है, ठीक है। इस क्वेश्चन को कर लेते हैं भाई। देखिए, पूछा आपसे, यदि एक बाड़ी नहीं, यदि 2 बाड़ी हैं, ए और बी दिया है, एक साथ काम करते हैं। मैंने कहा एक साथ, जो क्वेश्चन बोल रहा है वो कर लीजिए। एक साथ काम करते हैं तो वह काम को 10 दिन में कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं। भाई 10 दिन में काम पूरा कर सकते हैं, ठीक है। अब मुझे ये नहीं पता कि ए कितना काम कर रहा है, बी कितना काम कर रहा है। अभी मुझे सिर्फ यही पता है कि दोनों एक साथ काम कर रहे हैं रेगुलर। उसने बोला ए बाड़ी जो है बी से दुगना है, मतलब ए बाड़ी जो है, ठीक है, ए बाड़ी जो है बी से कितना 2 गुना तेज है। मैं ये लिख सकता हूँ, 2 गुना मतलब उससे ज़्यादा दुगनी तेज़ी से काम करता है। ओके, मैंने यहाँ लिख दिया। अब 1 और 2 कितना होता है, ये होता है 3। टोटल एफिशिएंसी कितनी होगी भाई, +3 होगी। दोनों को करने के बाद कितनी होगी, 3 एफिशिएंसी होगी। अब इसने पूछा है हमसे, यदि बी बाड़ई, मतलब ये वाला जो बी बाड़ई है, हमने कलर चेंज कर लेते हैं अब, ठीक है। अब सॉल्यूशन की बारी है। तो बी बाड़ई जो है हमारा, वो उसके बारे में पूछा है, अकेला काम करे तो वो कितने दिन में इस काम को पूरा करेगा, ठीक है। क्या करेगा, अकेला काम करे। तो मैंने क्या करा कि दोनों का यहाँ पर समीशन रख दिया, मतलब ए का 2 और बी का 1। तो यहाँ पर 3, यहाँ पर मतलब 3 यहाँ पर जाएगा, इंटू 10 है। तो काम पूरा कितना हो गया, 30 काम करना है। कितना काम करना है, 30 काम टोटल करना है हमें। काम कितना आ गया, 30 आ गया, टोटल काम आ गया 30, ठीक है। लेकिन जब काम टोटल 30 आया है हमारे पास, सबसे पहली बात, काम कितना आया, टोटल 30 आया है। लेकिन ए तो कितना काम कर रहा है, एफिशिएंसी कितनी है, 1 एफिशिएंसी है। ए की कितनी एफिशिएंसी है, सॉरी बी की एफिशिएंसी कितनी है, 1 है। तो ये 30/1 यहाँ पर आंसर आ जाएगा, यानी कि वह 30 दिन में पूरे काम को कर पाएगा। और बी की अगर बात करें तो बी की जगह, सॉरी ए का अगर बात करें तो यहाँ पर 2 रखना पड़ेगा, तो ये 15 दिन में पूरे काम को कर पाएगा। यानी कि ए जो है दोगुनी तेज़ी से काम करेगा तो 15 दिन में ख़त्म कर लेगा, बी इसी तेज़ी से करेगा तो 30 दिन में काम ख़त्म करेगा, ठीक है। क्योंकि टोटल काम कितना था हमारा, टोटल काम था 30, ठीक है। तो 1 की एफिशिएंसी से ये 30 दिन में करेगा, ये 2 की एफिशिएंसी से 15 दिन में करेगा। ए का काम आ गया और हमारा बी का काम आ गया। जो भी आपसे पूछा है वह आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, आई थिंक ये समझ में आया होगा आपको। अगला क्वेश्चन, इसको हम ट्रिक से करेंगे। इसमें आप ऑप्शन ले लीजिए भले ही, ओके, यहाँ पर, ठीक है, ऑप्शन ले लीजिए यहाँ पर। ओके, कितने हो गए, ठीक है, ओके, ऑप्शन आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर 4 0 कर लीजिएगा, 1 कर लीजिएगा, ये यहाँ पर कर लीजिए, यहाँ पर कर लीजिए। एक आध दो और एक ऑप्शन और मैं देता हूँ आपको, ठीक है, ठीक है, ये ठीक है। तो ये आपको ऑप्शन मैंने दे दी है, इन ऑप्शन को मैं हटा रहा हूँ, इन ऑप्शन को आप देखिएगा आराम से, ठीक है। देन हम क्वेश्चन जो है कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। देखिए, आपसे पूछा है, वह छोटी से छोटी 6 अंकों की संख्या ज्ञात करिए जो 18 का गुणज हो। तो आप ऑप्शन से करेंगे। अगर आपको ऑप्शन जो है बहुत नियर दे दिए जाए तो दिक्कत आएगी, इसलिए आप कॉन्सेप्ट से करते हैं। क्या करते हैं, कॉन्सेप्ट से करते हैं। 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या, 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या 3, 4, 5 और 6, यही होती है सबसे छोटी संख्या। कितने अंकों की है, 6 अंकों की है। कितने का गुणज निकालना है, 18 का गुणज निकालना है। 18 गुणा करेंगे यहाँ पर तो ये आ जाएगा आपका, ठीक है, कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर इतना आ जाएगा, क्योंकि 2 से भाग देंगे तो 2 नाम 18 हो जाएंगे, ठीक है। 10 आ जाएंगे, 10 में 5 आ जाएंगे तो 1 0 ये आ जाएगी, 1 0 जाएगी, ये मतलब 4 0 आ जाएगी, ठीक है। तो 4 0 यहाँ पर आ गई,
ठीक है। अब मैं फिर से यहाँ पर देखिए जो आपको 50,000 दिया है, ठीक है, ये 4 जीरो है, 50,000 दिया, उसमें 9 का भाग लगाता हूँ, 9 पंजे 45, ठीक है, फिर यहाँ पर बचा 5, ठीक है, 9 पंजे 45, ठीक है, फिर बचा 9 पंजे 45 और 9 पंजे 45, मतलब 5,555 यहाँ पर लगभग आ गया, मतलब लगभग नहीं, इससे थोड़ा ज़्यादा आएगा लेकिन यही आएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता पड़ा कि ये 18 गुणज है, उसमें हमें इंटू करना पड़ेगा इतने का, लेकिन अगर हमने इसमें इंटू कर दिया 18 में तो ये 5 अंकों वाली संख्या आएगी। कितने की आएगी? 5 अंकों वाली संख्या आएगी। तो हमें हमेशा क्या करना है, 6 अंकों में यहाँ पर एक बढ़ा देना है, लास्ट में हमेशा क्या करना है, एक बढ़ा देना है। ये सॉलिड ट्रिक आपको बता रहा हूँ, अगर आपने ये अपना ली ट्रिक, मतलब कि आपको ऐसी कोई संख्या निकालनी है, 6 अंकों की छोटी संख्या निकालनी है, 7 अंकों की 8 अंकों की छोटी संख्या निकालनी है, तो आपको करना क्या है, जो भी आपका है, मतलब जितनी भी संख्या आए उसमें जो आपको जिसका गुणज निकालना है उसका पहले तो भाग दीजिए, लास्ट तक भाग दीजिएगा जितने तक जा रहा है उतने तक, ठीक है। जाने के बाद क्या करना है आपको, जैसे हमारे पास आया ये, ठीक है, ये 555 आया था, ठीक है, तो हमने क्या है इसको 6 कर दिया, फिर इंटू कर दिया 18 से, तो जितना भी आप इंटू करेंगे इतना आएगा। उसके बाद जो है आपको देखिए मैं बता दूं कि आएगा, हम गुणा करेंगे, टाइम लगेगा, आपका ये आंसर आएगा और यही आंसर आपका सही रहेगा, ठीक है। कितना आएगा, आंसर आपका ये सही रहेगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, सिंपल था। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, आपको दिया है ए और बी, मान लीजिए 2 कारें हैं, एक और ये 2 कारें हैं, ठीक है, थोड़ा दूर बना देता हूँ भाई, ठीक है, यहाँ पर ओके ये बना देता हूँ, 1 और 2 कार, ठीक है, 2 कारें हैं, इसकी डिस्टेंस आपको दी है 240, ठीक है, किलोमीटर है, और आपको बताना है एक गाड़ी तो चल रही है 70 किलोमीटर प्रति घंटा की, और एक चल रही है 70 की यहाँ से, और यहाँ से चल रही 80 किलोमीटर प्रति घंटा की, ओके। एक दूसरे की ओर का मतलब है मतलब इसकी एक दूसरे को, मतलब इस साइड चल रही, मतलब उसके अपोजिट चल रही है, मतलब एक दूसरे के पास आ रही हैं। इस कंडीशन में क्या लगेगा, रिलेटिव स्पीड लगेगी, सापेक्ष गति का नियम लगेगा। अब सापेक्ष गति क्या होती है, सापेक्ष गति क्या होती है, रिलेटिव स्पीड क्या होती है, रिलेटिव स्पीड क्या होती है भाई, रिलेटिव स्पीड ये होती है अगर कोई भी चीज़ एक दूसरे की ओर आ रही है या अपोजिट चल रही है तो आपको गति करनी पड़ेगी प्लस, स्पीड करनी पड़ेगी प्लस। अगर कोई भी चीज़ है, ठीक है, वो एक दूसरे के मतलब मतलब जैसे भी ये गाड़ी यहाँ पर आ रही है, यहाँ गाड़ी यहाँ पर आ रही है, तो मतलब एक समान, मतलब एक जैसी गति है, बिल्कुल सेम गति है, मतलब सेम गति नहीं सॉरी सेम डायरेक्शन है, यहाँ पर डायरेक्शन कर लीजिएगा, सेम डायरेक्शन है, तो हम क्या करेंगे, स्पीड को घटा देंगे, दोनों स्पीड में से जो बड़ी वाली स्पीड होगी उसको उसमें से छोटी वाली स्पीड घटा देंगे। तो अभी हमें यहाँ से क्या पता पड़ा कि रिलेटिव स्पीड का फॉर्मूला लेंगे। तो रिलेटिव स्पीड हमें निकालना क्या है भाई, एक दूसरे की ओर एक समान समय में यात्रा करती है, मतलब समान समय में यात्रा करेंगी, तो यहाँ पर बिल्कुल समान समय की बात हो गई, तो यहाँ पर कोई दिक्कत ही नहीं है। तो कि इन दोनों को कारों को मिलने का समय ज्ञात करना है, समय ज्ञात करना है। जब आपको समय समान दिया हो, डिस्टेंस आपको फिक्स दी हो, ठीक है, डिस्टेंस आपको फिक्स दी हो दोनों की, और गति दी हो, तो आपको कुछ नहीं करना है, टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड कर देना है, ठीक है। तो भाई टाइम इज इक्वल टू टाइम ही तो निकालना है, स्पीड कितनी, डिस्टेंस कितनी है 240, ओके। इनको प्लस करिए 70 को और 80 को कीजिए, सापेक्ष गति से रिलेटिव गति जो है एक दूसरे की ओर यानी अपोजिट है, तो यहाँ पर हो गया 150 के 0 काट दीजिए, ठीक है। यहाँ पर काटेंगे 3 पंजे 15, 3 अट्टे 24, 5 आ जाएगा, तो 8/5 आ गया हमारे पास, 8/5 आ गया, फिर 3 से काटिए, ओके 8 सॉरी कितना आ गया हमारे पास, ओके यहाँ पर 8 तिया 24 आ जाएगा, ओके 8 तिया 24 के बाद ओके 8/5 ही आएगा, ठीक है, 8/5 ही आएगा हमारे पास, ठीक है। फिर 5 से काटेंगे यहाँ पर, तो एक बार जाएगा तो बचेगा 3 और 5 आ जाएगा। तो अगर आपके एक जो है वहाँ पर दिया है 1 सही 3/5 ऑप्शन में, तो बिल्कुल लगाइए। अगर ये नहीं दिया है तो आपका 1 घंटा तो ये सेपरेट निकल गया, 3/5 आपका जो आया है उसमें 60 का इंटू कर दीजिए, क्यों, क्योंकि ये मिनट में कन्वर्ट करेंगे, तो 12 पंजे 60 आएगा और 12 तिया 36, यानी 1 घंटे
1 घंटे 36 मिनट में ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगी या मिल जाएंगी। ठीक है, क्रॉस करने का मतलब ये यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्टली पॉइंट पर, ये दोनों एग्जैक्टली पॉइंट पर कितने टाइम बाद मिलेंगी, 1 घंटा 36 मिनट के बाद मिल जाएंगी। ये तभी लगेगा जब हमारी डिस्टेंस दी हो हमें और एक ही समय पे वो चल रही हो। ध्यान रखिएगा, अगर नहीं चल रही हैं तो आपको ये वाला फॉर्मूला लगाने में दिक्कत आएगी, उसमें हमें थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट करना होगा। ठीक है, अभी हम बेसिक से ही चल रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, एक प्रिया एक लड़की है ने 3 बोतल जो हैं 3 बोतल, यहाँ पर थोड़ा करेक्शन करना पड़ेगा। यहाँ पर एक करेक्शन करना पड़ेगा। 3 बोतल उसने 250 रुपये में ली, कितनी ली हैं, यहाँ पर 100 की जगह 250 कर लीजिएगा। 250 नहीं करेंगे तो थोड़ा सा क्या फ्रैक्शन में आंसर आएगा, दिक्कत आएगी। ठीक है, 250 रुपये के हिसाब से ली। ठीक है, अब या 100 रुपये में ली, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, 100 में ले ले वो 250 में ले ले, कोई दिक्कत नहीं। चलिए मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर वो 100 रुपये में ले रही है प्रत्येक में। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर प्रत्येक के हिसाब से वे खरीदती है। एक बोतल को 10% की हानि पे हुए थे। एक बोतल ली, दूसरी बोतल ली, 3 बोतल ली। मैंने बोला एक बोतल उसने लॉस में कर दी 10% की, और दोनों पर दोनों पर उसने जो शेष बची थी उन पर जो है 16%, मतलब दोनों नहीं सॉरी, हानि होती है। और पूरे मतलब तीनों पर, इसको भी मिलाकर जो है वो तीनों पर 16% का लाभ कमाती है। कितना कमाती है, 16% लाभ कमा लेती है। ठीक है, अब तीनों पर 16% लाभ कमा लेती है। ऐसा नहीं है कि तीनों पर नहीं है, प्रत्येक पर देखिए, क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। प्रत्येक के हिसाब से, यहाँ पर 100 रुपये के हिसाब से वो चीज़ जो है वो हिसाब से खरीद रही है, तो वही चीज़ है कि 100 से हिसाब से खरीदी तो आपको परसेंटेज भी एक चीज़ के लिए डिवाइड करना पड़ेगा। एक चीज़ के लिए वो 10% लॉस में जा रही है, और बची के लिए मतलब जो 2 बची हैं उस पर जो है वो कितना कमा रही है, 16% अलग अलग के लिए। ठीक है, तो वो टोटल मतलब 3 के लिए भी कमाई, कि 10% तो उसने हटा ही दिया है, 10% उसने हटा दिया है क्योंकि 10% लॉस हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पर 16 इंटू यहाँ पर 3 कर देंगे तो 48 हो गया। तो 48% तो वो है 10% हटाने के बाद था, उसको लॉस करने का। अगर 10% में जोड़ दिया जाए, टोटल लाभ की बात करें यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर आपसे बोला है कमाने के लिए, तो 16% लाभ कमाने के लिए शेष बोतलों को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचना होगा, शेष को। तो ये 58 हो गया। शेष बोतलें कितनी थी, 2 बोतलें थी, 2 बोतलें ही बची थी हमारे पास। कितनी बची थी, 2 बोतलें ही तो बची थी, क्योंकि एक को तो उसने बेच ही दिया है। शेष बोतलों को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचना होगा, तो शेष बोतलों को बेचना होगा भाई, उसको 58% की जो है उसको लाभ हुआ, उसको शेष बोतल 2 यानी कि 29% पर उसने लाभ करना है। कितने प्रतिशत पर बेचना होगा, 29% पर उसको लाभ पर बेचना होगा। ठीक है, चलिए इसका आंसर आएगा 29। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन भी इसी प्रकार का ले लेता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा समझ में आए। आपको बताना है 4 वस्तुएं हैं जो कि 875 रुपये की हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कोई भी मतलब नहीं होता है हमें कितने भी रुपए दे दिया है। ठीक है, मैंने कितने रुपए में खरीदी, 875 रुपये में खरीदी। 2 वस्तुएं, ठीक है, 4 वस्तु खरीदी, और 2 वस्तुओं पर 10% का हानि हुई, मतलब दोनों को मिला दी तो 20% पर का हेड 10% है। ठीक है, तथा पूरा सौदा था उस पर 15% का लाभ हुआ। मुझे 15% का उस पर लाभ हुआ है, तो अब मुझे बताना है कि शेष वस्तुओं पर कितने प्रतिशत का लाभ पर हमें बेचना होगा। शेष वस्तुओं को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचना होगा जिससे मुझे 15% जो बची हुई वस्तुएं हैं उससे लाभ हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, मैंने 4 वस्तुएं बोली तो 4 ऐसी वस्तुएं बना ली। मैंने 2 वस्तुएं ऐसी कहीं जिस पर 10-10 यानी कि -20% जो है मुझे घाटा हो गया। कितना हो गया, 20% घाटा हो गया। और बची को मैंने 15% पर मैंने लाभ कमाया। बची मतलब देखिए 15% मैंने कुल पर कमाया, बची मतलब बची पे ही कमाऊंगा, लेकिन टोटल ही कहेगा मेरा। तो टोटल कितना था, 4 वस्तुएं थी जो 60% आ गया। मेरा कितना आ गया, 60% का लाभ आया। ठीक है, मतलब 60% मुझे बढ़ाकर करना होगा। कितना करना होगा, मुझे
चारों वस्तुओं का जो है परसेंटेज है इतना बढ़ाना होगा, ठीक है। लेकिन इसमें एक और चीज़ है, मतलब मैंने इतना प्रॉफिट तो कमाया लेकिन मैंने इसको भी रिकवर करा। कितना रिकवर करा? 20% को भी रिकवर कर लिया है। तो ये आ गया 80, कितना आ गया 80%। मैंने क्या करा, इसमें 80% जो है कमा लिया, ठीक है। अब यहाँ पर टोटल मैंने कमाया है, लेकिन उसने पूछा है 2 वस्तुओं का, यानी कि शेष वस्तुओं को। शेष 2 तो मैंने बेच दी थी 10% हानि पर, लेकिन 2 बची थी। तो यहाँ पर 40% जो है, लगभग 40% पर हेड मैंने कमा लिया। एक वस्तु को 40% लाभ पर बेचा, ठीक है, तब मुझे 15% जो है लाभ होगा। मतलब एक वस्तु को मैं जब 40% के बढ़ाकर बेचूंगा तब मुझे टोटल पर 15% मिलेगा। इसका मतलब ये है। समझ में अगर आ गया हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो मैं जो कह रहा हूँ उसको समझने की कोशिश करिएगा। ओके, अगला आपको बताना है, आनंद जो है वो 20% लाभ पर चार्ली को एक कुर्सी बेचता है, मतलब बेचता है और चार्ली 10% की हानि पर उसी कुर्सी को रोहन को बेचता है। यदि रोहन इसके लिए 432 रुपये देता है तो आनंद ने इसके लिए कितना भुगतान किया होगा? मतलब कॉस्ट प्राइस पे चलेगा। यहाँ पर देखिए सब एक जैसे, मतलब एक के बाद एक कोई खरीद रहा है, एक के बाद कोई इसको बेच रहा है। तो यहाँ पर सक्सेसिव जो है रेट जो है रूल लग जाएगा, जिसमें होता क्या है, देखिए सबसे पहले आनंद जो है, यहाँ पर ए लिख लीजिए आनंद, ठीक है। यहाँ पर आनंद के बाद कौन है भाई? चार्ली है, चार्ली लिख लीजिए। चार्ली के बाद रोहन है, ठीक है। अब आनंद ने चार्ली को बेचा, चार्ली ने रोहन को बेचा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये रहती है कि आपको चार्ली को भूलना होगा। चार्ली का कुछ भी नहीं, चार्ली यहाँ पर कुछ भी नहीं करेगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा, चार्ली का यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ पर कुछ करेगा वो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो चार्ली है, यानी मैंने को देखिए सॉरी इसको हटा दिया मैंने, आनंद आ गया, ठीक है, चार्ली आ गया, रोहन आ गया, ठीक है। ये आ गए भाई, तीनों आ गए, ठीक है, तीनों आ गए भाई। इसमें ब्लैक कहाँ से आएगा? ये ब्लैक आएगा आई थिंक, ठीक है, ये आ गया भाई ब्लैक, ठीक है। तो ये ब्लैक आ गया अपने पास, ठीक है, अपन को ब्लैक ही चाहिए था। तो यहाँ पर जो है अब क्या करना है, पहली बात, आनंद को 20% लाभ पर चार्ली, मतलब आनंद जो है 20% लाभ पर चार्ली को चीज़ बेचता है। 20% क्या होता है? 20% होता है क्या, हम इसको लिख सकते हैं 1/5। एक का मैं लाभ कर रहा हूँ, मेरा कॉस्ट प्राइस है 5, यानी कि मैं मेरी चीज़ की प्राइस है, कॉस्ट प्राइस है 5 और उसे मैं बेचूंगा 6 में, ठीक है। देखिए लिखेंगे कैसे इसको, इस प्रकार लिखेंगे, मेरी कोई चीज़ है 5 और उसे बेचूंगा मैं 6 में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब आपको जो है, यानी कि ये जो चार्ली है जो 20%, यानी कि जो चार्ली है कितने पर? 10% हानि पर जो है कुर्सी को रोहन को बेच देता है। 10% मतलब कि 10 मतलब ये 10 हो गया। 10% मैंने कैसे लिखूंगा, यहाँ पर डिवाइड बाई 100 करूँगा तो यहाँ पर 1/10 आ जाएगा। तो यानी कि ये एक जो है, यहाँ पर एक जो है वो है मेरा लॉस, कितना है? लॉस हो गया। और मेरे यहाँ पर CP है ये, यानी कि 10 मेरा CP है, कितना है भाई? 10 मेरा क्या है? CP है, ठीक है। और मेरा सेलिंग प्राइस है, या फिर मैं इसको बेच रहा हूँ कितने में? 9 में, ठीक है। इसको आप काट लीजिए, यहाँ से इसको काट लीजिए, 2 3 6 और 2 5 10। अब इनका दोनों का गुणा कर दीजिए, ये आ जाएगा किसका? आनंद का CP। आनंद का CP आ जाएगा यहाँ पर 25, कितना आ गया? 25 आनंद का CP आ गया। यहाँ पर 27 जो है वो रोहन का CP आ गया, कितना आ गया? 27 जो है वो रोहन का आ गया। अब इतना याद रखिएगा, जो आनंद का कितना CP था? 25 था, रोहन का कितना था? 27 था। अब मैं इसको अलग से करने वाला हूँ, ठीक है। देखिए मैं ऐसे लिख देता हूँ, आनंद का जो है 25 कॉस्ट प्राइस था और रोहन का था 27, ठीक है, 27। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिए, आपसे पूछा क्या है? आपसे पूछा है आनंद ने इसके लिए कितना भुगतान किया, कितने भुगतान किया, और आपको दिया क्या है? सिर्फ आपको रोहन जो है, रोहन ने इसको कितने में बेचा था? 432 में। तो 432 बराबर कितना होगा? कितने के बराबर? 27 फ्रैक्शन के बराबर होगा। 27 के बराबर होगा कि नहीं होगा? अगर हम 9 से काटेंगे, 3 9 27, ठीक है, इसको काटेंगे तो ये आएगा 48 बार, ठीक है। ओके, यहाँ पर जाएगा 9
936, फिर उसके बाद नॉट 72, ठीक है। तो इसके बाद फिर इससे काट दीजिए, 16 बार चले जाएगा, ठीक है। कितने बार चले जाएगा? 16 बार चले जाएगा। तो इस 16 का अब ये हमारे पास आ गया, ये चीज़ जो आ गई हमारे पास, ठीक है। अब इसका क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, इसका जो है हमें करना क्या पड़ेगा, इसका सीधा सीधा फॉर्मूला जो रहेगा हमें निकालना क्या था, आनंद का। अब ये फ्रैक्शन ऐसा आ गया कि हम अगर किसी में भी गुणा करेंगे तो उसकी प्राइस आ जाएगी, उसका प्राइस है। तो आनंद जो है उसका कॉस्ट प्राइस कितना था? 25 था। हमारे पास कितना आया? हमारे पास 16 आया। तो इसका इंटू करेंगे, ठीक है। 25 छक्के 25 छक्के 60, यहाँ पर ओके, यहाँ पर 0 आया, ओके 400, ठीक है। तो ये यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, 25, ओके। तो यहाँ पर जो आ जाएगा ये आ जाएगा 150, ठीक है, 150, उसके बाद ये आंसर, ठीक है। तो ये आपका 400 का जो रहेगा वो आनंद, इस जो आनंद जो है कितने में भुगतान करेगा? आनंद जो है इसका प्राइस जो है 400 में इसको खरीदा होगा, तब इसकी पूरी प्रोसेस इसकी हुई होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है स्क्रीन पर। अब देखिए, आशा ने कुछ चॉकलेट थी, कुछ चॉकलेटों का 1/2 भाग उषा को दे दिया, नहीं पता कितना भाग था, उषा को दे दिया, ठीक है। और उषा ने उसमें से 1/2 भाग खा लिया, ठीक है। और बाकी लता को दे दिया, बाकी लता को दे दिया मतलब 1/2 भाग खा लिया, उसमें से बाकी लता को दिया, तो 1/2 भाग कहलाया किसका? 1/2 भाग कहलाया लता का, उषा का जो है 1/2 भाग कहलाया लता के कितने के बराबर? लता के 8 प्लस कितना? गीता को 10 दे, 8 खा लिया और 10 गीता को दे दिया, मतलब 18 के बराबर हुआ, ठीक है। अब हमें यही निकालना है कि 1/2 जो है 18 के कितने के बराबर, उसके बाद हमें सीधा जो है आशा की चॉकलेटों से डिवाइड कर देना। अब मैंने माना यहाँ पर देखिए सक्सेसिव ही लग रहा है, मतलब लगभग यहाँ पर पूरा एक साथ ही काम हो रहा है पूरा। अब मैंने माना यहाँ पर 1/2 जो है किसका है? आशा ने ये जो चॉकलेट दी, और 1/2 किसका है भाई? उषा का। 1/2 जो है उषा का है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर ऐसे करेंगे, एलसीएम करेंगे भाई, 2 आएगा, ठीक है। यहाँ पर 2 आ जाएगा, यहाँ पर 2 आ जाएगा, 4 आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और एलसीएम कितना आ जाएगा? 4 आएगा। तो एक मतलब 4 है, फिर एक ही जाएगा, कोई मतलब नहीं। तो आपको क्या करना है, मान लेना है कि आशा के पास कितनी? आशा के पास 4 चॉकलेट थी। आशा मतलब ए मान लीजिए, आशा के पास 4 चॉकलेट थी, सपोज दैट, इतना आपको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि आपको यहाँ पर इसलिए ऐसा लिया मैंने, क्योंकि जो डिवाइड में है यहाँ पर भी 2 है और उषा के पास भी 2 है, ठीक है, ओके। अब उषा ने क्या करा? उषा ने जो है देखिए आशा को दे दी, और उषा ने जो है 1/2 भाग जो है किसको दी? किसको खाकर जो है 1/2 भाग जो है बाकी लता को दे दी। 1/2 भाग है जो है, मतलब देखिए यहाँ पर इसका आधा भाग कितना होगा? 2 होगा। ये आशा का था, ये लता का था, ठीक है, लता का था। अब इसका भी 1/2 भाग, यानी कि एक भाग जो है वो किसको दे दिया? 1/2 भाग जो है इसने इसको लता को दे दिया। किसको दिया? लता को। अब लता का 1/2 भाग क्या कहलाएगा? इसके 8 प्लस 10 जो है गीता को, मतलब 8 इसने खाया और 10 गीता को दिया, तो ये 18 जो भाग होगा, क्या होगा? 18 जो भाग होगा वो 1 कहलाएगा। क्या कहलाएगा? इसका 1 कहलाएगा। किसका 1 कहलाएगा? इसका लता का 1 कहलाएगा। अब हमें कितनी निकालनी? हमें तो निकालनी आशा की। कितनी निकालनी है? आशा का जो है टोटल चॉकलेट निकालना है। तो हमने माना था आशा की कितनी चॉकलेट है? आशा के पास 4 टोटल हमारे हिसाब से, उसके हिसाब से कितनी थी? उसकी बच कितनी रही थी? बची कितनी है हमारे पास? बची है लता के पास बची कितनी? 18 है। तो 18 चौक 72, कितना आएगा? 72। तो आशा के पास टोटल चॉकलेट थी 72। कितनी थी? आशा के पास टोटल चॉकलेट थी 72। तो यही आंसर था हमारा। तो फ्रेंड्स, ये थी वीडियो जिसमें आपको मैंने कुछ क्वेश्चन कराए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ओके। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल, सब्सक्राइब कीजिएगा। उसके बाद बेल का आइकन आएगा, बेल का आइकन परमानेंटली सारे नोटिफिकेशन के लिए दबा के रखिए। उसके बाद अब वीडियो आएगी 9:15 पर, जो कि इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, तो उसको ज़रूर देखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बेस्ट ऑफ आपके एग्ज़ाम के लिए। आपकी प्रैक्टिस करते रहिएगा। सुबह फिर से मिलेंगे 9 बजे, लेकिन अभी 9:30 बजे भी मिलेंगे।